नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल बिंदिया चैनल में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही कमाल का वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जिस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने फ़ोन में वीडियो वाला रिंगटोन लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज तक तो आप अपना रिंगटोन के लिए कोई ना कोई म्यूजिक सॉन्ग आप लगाया करते थे, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर रिंगटोन आप लगाना चाहते हैं तो वीडियो सॉन्ग लगा सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो सॉन्ग लगाते हैं तो कॉल जब भी आपका कॉल आएगा तो देखने वाला चौंक ही जाएगा कि जब फ़ोन आ रहा है तो वीडियो चल रहा है। तो दोस्तों ये कमाल का एप्लीकेशन है जिस एप्लीकेशन से आप अपने रिंगटोन में वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम अपने वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि कौन सा एप्लीकेशन है जिस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने रिंगटोन के लिए कोई वीडियो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस एप्लीकेशन का नाम है वीओंग, ठीक है। मैं इसका लिंक भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप इसको डायरेक्टली डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए मैं आपको पहले प्ले स्टोर से दिखा देता हूँ कि एक है, ठीक है। आपको यहाँ पर कंफर्म कर देता हूँ। देखिए वीओंग नाम है इस एप्लीकेशन का, वीओंग वीडियो रिंगटोन, ठीक है। देखिए नीचे आएंगे, देखेंगे 1 मिलियन लोगों ने इसको डाउनलोड किया है और इसकी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है, जो कि 4.5 की इसकी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी मानी जाती है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम इस एप्लीकेशन को अपने होम पेज से ओपन करते हैं। ओके, तो चलिए हम चलते हैं अपने होम पेज पे। तो देखिए हम अपने होम पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पर देखिए वो एप्लीकेशन है, ठीक है। मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ, ठीक है। चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। दोस्तों ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो आपको नीचे स्टार्ट का ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। तो आपको सिंपली करना क्या है, गेट स्टार्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए परमिशन, ड्रॉ वीडियो, ऑडियो, नोटिफिकेशन, एक्सेस, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ये सब सेट कर लेना है, ठीक है। तो पहले चलिए हम परमिशन इसको दे देते हैं। ओके, तो जैसे ही आप फर्स्ट नंबर पर क्लिक करेंगे तो आपको से परमिशन मांगेगा, ठीक है। तो 2 बार क्लिक कर दीजिए अलाउ पर, ठीक है। अलाउ पर क्लिक कर दीजिए, इसको परमिशन मिल गया, ठीक है। उसके नंबर 2 पर देखेंगे ड्रॉ वीडियो, तो इसको भी आप सेट कर लीजिए, इसको भी परमिशन दे दीजिए। तो सेट के ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों जैसे ही आप सेट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक परमिशन इसको देना पड़ेगा। तो इसको यहाँ से क्लिक करके इसको परमिशन दे देते हैं। देखिए इसको भी यहाँ पर परमिशन मिल गया। अब नीचे देखेंगे एक ऑडियो का ऑप्शन मिल रहा है, उस पर भी आपको सेट पर क्लिक कर देना है। तो सेट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसको भी परमिशन आपको देना है, ठीक है। तो इस पर क्लिक कर दीजिए, इसको भी परमिशन मिल गया, ठीक है। उसके नीचे देखेंगे नोटिफिकेशन एक्सेस, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। सेट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस एप्लीकेशन को परमिशन दे देना है, ठीक है। देखिए सबसे नीचे में है वो एप्लीकेशन, हम इसको यहाँ से इस पर क्लिक करके उसके बाद से एक पॉपअप सा ओपन होगा, तो उस पर आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। तो देखिए इसको परमिशन मिल गया, ठीक है। तो जैसे ही अपने चारों ऑप्शन को आप परमिशन दे देंगे तो नीचे में रेड कलर में लिखा हुआ मिलेगा आपको एल सेट, ठीक है। तो आप सिंपली एल सेट के बटन पर क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए ये ओपन हो गया है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, आपको अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पर रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पर रजिस्टर कर लेते हैं। तो चलिए हमने अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लिया है। उसके बाद से नेक्स्ट का ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। देखिए नंबर को वेरीफाई कर रहा है, ठीक है। देखिए हमारा सक्सेस हो गया। अब यहाँ पर आपसे कोई पासवर्ड मांग रहा है, ठीक है। कोई ऐसा पासवर्ड लगा दीजिए। तो चलिए हम इसमें सिंपली 1 2 3 4 5 6, ओके। उसके बाद से कंटिन्यू के ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। तो फिर से वही पासवर्ड आपसे मांगेगा। तो 1 2 3 4 5 6 फिर से कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। सॉरी वेरीफाई योर कोड, सॉरी दोस्तों, एक OTP कोड आया है, उस OTP कोड को आपको यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है। तो चलिए हम वो वाले OTP कोड ले लेते हैं जो हमारे नंबर पे आया है। देखिए ये रहा OTP कोड 939208, ओके, 939208 939208। उसके बाद से कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही करेंगे देखिए अभी वेरीफाई हो गया है। तो यहाँ पर देखेंगे ये अब इसका ओपन हो चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ से आप जो भी चीज़ लगाना चाहें, MP3 या म्यूजिक या कुछ भी लगाना चाहें, क्योंकि आपको यहाँ पर बहुत सारे वीडियोज़ मिल जाते हैं, ठीक है। तो जो भी आपको पसंद हो वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए ऊपर में देखेंगे माई वीडियो, तो माई वीडियो पर क्लिक करेंगे
तो यहाँ पर देखिए आप अपने एथी से अपने फ़ोन से कोई भी वीडियो ले सकते हैं, अगर लेना चाहें तो इस कैमरे पर क्लिक करके, ठीक है। तो इस पर क्लिक करके इसको परमिशन दे दीजिए। अपलोड करना चाहें तो अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद से अलाउ के ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना है आपको, ठीक है। तो यहाँ से आप अपने फाइल से कोई सा भी एक वीडियो अपलोड कर सकते हैं। और अपने फ़ोन से कोई सेट करना चाहें तो यहाँ से कोई भी एक वीडियो सेलेक्ट करके अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ से अभी कोई वीडियो सेलेक्ट नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए हम बैग चलते हैं, ओके। तो हम इसी में से कोई सा भी एक वीडियो ले लेते हैं, ठीक है। तो चलिए हम किसी एग्जाम्पल के लिए हम कोई सा भी एक वीडियो पर सेलेक्ट कर लेते हैं। इस पर देखिए एक ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगा सेट चैनल, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है, ओके। और उसके बाद नीचे देखेंगे यहाँ पे एक सेट वीडियो का ऑप्शन मिलेगा। तो देखिए ये वीडियो चल रहा है, तो जैसे ही कोई फ़ोन आएगा तो फ़ोन आते ही इसी प्रकार के वीडियो आपको चलेंगे, ठीक है। और रिंग टोन भी बजेंगे आपके, इसी जो इस वीडियो में म्यूजिक दिया गया है वो म्यूजिक बजेगा। तो नीचे देखिए सेट वीडियो के ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए, ओके। तो जैसे ही सेट वीडियो पे क्लिक करेंगे तो देखिए हो गया है कंट्री म्यूजिक सेट, ये सेट हो चुका है, ठीक है। और आप चाहें तो टेस्ट कॉल कर सकते हैं, तो टेस्ट कॉल पर क्लिक करके आप टेस्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। देखिए कॉल आ रहा है इस प्रकार के। तो देखिए ये हमारा वीडियो चल रहा है। तो इसी प्रकार दोस्तों आपका कोई भी फ़ोन आएगा तो इसी प्रकार के वीडियो चलेगा, ठीक है। तो आप इस तरह करके अपने फ़ोन में कोई सा भी एक वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये चल रहा है रिंगटोन। तो दोस्तों इस तरह करके आप अपने फ़ोन के रिंगटोन में कोई सा भी वीडियो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई सा भी वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं, जो कि काफ़ी कमाल का है। ये वीडियो रिंगटोन देखने में भी खूबसूरत लगेगा, अच्छा दिखेगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों पसंद आया होगा तो इस वीडियो का लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले दिन एक किसी बेटर वीडियो लेकर, तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।